अगर आप चाहते हो कि मेरा कोई भी काम जल्दी हो जाए तो ये दुआ को पढ़ें या मुआखिरू 100 बार पढ़कर दुआ मांगे। इंशाअल्लाह आपका काम बहुत जल्दी हो जाएगा। गाना की वीडियो तो हर कोई शेयर करता है, इस्लामिक वीडियो को शेयर करें और मुझे फॉलो करें। सुबह नाश्ता करने से पहले जो शख्स सीधे हाथ की उंगलियों के ऊपर 3 मरतबा ये नाम अगर नाश्ता करने से पहले पढ़ लेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उस घर में इतनी दौलत देगा छप्पड़ फाड़ के उस घर में दौलत आएगी। कैसे पढ़ना है? अव्वल आखिर एक मरतबा दुरूद पाक और बीच में आपने सीधे हाथ की उंगलियों के ऊपर पहली उंगली के ऊपर या मालिक को 3 मरतबा, दूसरी उंगली के ऊपर या वहाब को 3 मरतबा, तीसरी उंगली के ऊपर या रज़्ज़ाक़ को 3 मरतबा पढ़ लेना है और उसके बाद नाश्ता कर लेना है।